नमस्कार दोस्तों, आज हम अपने वीडियो के माध्यम से बात करने जा रहे हैं 2 हफ्ते से ज़्यादा खांसी हो सकती है टीबी का संकेत। जाने क्या है इसके कारण, लक्षण और प्रकार। टीबी एक संक्रामक रोग है जो आमतौर पर फेफड़ों को प्रभावित करता है। हालांकि यह शरीर के किसी भी अंग को प्रभावित करने में सक्षम होता है। यह आपके शरीर में तेजी से विकसित होता है। टीबी एक जानलेवा रोग हो सकता है, लेकिन कई मामलों में इसका इलाज किया जा सकता है। पहले टीबी दुनिया भर में मौत का एक प्रमुख कारण बन चुका था, लेकिन धीरे धीरे इस रोग पर काबू पाया गया, वो भी एंटीबायोटिक दवाओं के विकास के कारण। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें कि टीबी यानी ट्यूबरकुलोसिस एक बैक्टीरिया के कारण होता है। ये फेफड़ों के अलावा ब्रेन, यूट्रस, मुंह, लीवर, किडनी, गले आदि में भी फैल सकता है। कोई भी शख्स अगर टीबी का मरीज है और किसी से ज़्यादा करीब आकर बात करे और अगर उसके नाक और मुंह से निकलने वाली बूंदें सामने वाले शख्स पर पड़ जाए तो वो भी संक्रमित हो सकता है। इसलिए टीबी को एक संक्रामक बीमारी का नाम हम लोगों ने दे दिया। इस रोग में लापरवाही आपके लिए जानलेवा साबित हो सकती है, इसलिए आपको समय से इसके लक्षण पहचान कर जांच और इलाज कराना चाहिए। आइए जानते हैं टीबी के कारण, लक्षण और बचाव क्या है। ट्यूबरकुलोसिस का कारण क्या है। टीबी माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस नामक एक बैक्टीरिया के कारण होता है। वैसे तो टीबी कई प्रकार के हो सकते हैं, लेकिन सभी तरह के टीबी का इलाज पूरी तरह से संभव है। वे बूंदों में हवा के माध्यम से फैल सकते हैं। जब फुफ्सिया टीबी खांसी, छींक, थूक, खांसी या बातचीत वाला व्यक्ति हो। केवल सक्रिय टीबी वाले लोग संक्रमण को प्रसारित कर सकते हैं। हालांकि कम से कम 2 हफ्ते तक उचित इलाज प्राप्त करने के बाद बीमारी वाले अधिकांश लोग बैक्टीरिया को संचारित नहीं कर पाते और वो ठीक हो जाते हैं। इसके लक्षण इस प्रकार से: खांसी का आना, सांस लेने में परेशानी होना, वजन लगातार कम होना, अचानक भूख की कमी होना, थकान महसूस होना, बुखार होना, रात में सामान्य से ज़्यादा पसीना आना। अब हम आपको बताएंगे टीबी के प्रकार की ये कितने प्रकार की होती है। एक्टिव टीबी, सक्रिय टीबी जिसे कभी कभी टीबी रोग का नाम दिया जाता है, लक्षणों का कारण बनता है और संक्रामक है। सक्रिय टीबी के लक्षण इस बात पर निर्भर करते हैं कि यह फुफ्सिया या असाधारण है। इसमें वजन घटना, भूख में कमी, बुखार, ठंड लगना, थकान महसूस होना, रात को पसीना आना आदि शामिल है। लेटेंट टीबी, अगर आप लेटेंट टीबी के संक्रमण में माने गए हैं तो आपके शरीर में टीबी बैक्टीरिया है, लेकिन यह निष्क्रिय है। इसका मतलब है कि आप किसी भी लक्षण का अनुभव नहीं करते, आप संक्रामक भी नहीं है, फिर भी आपको टीबी की जांच में ये सकारात्मक पाया जाएगा। पल्मोनरी टीबी, पल्मोनरी टीबी सक्रिय टीबी है जिसमें फेफड़े शामिल होते हैं। आप इसे हवा में सांस लेने की ओर से अनुबंधित करते हैं। जो किसी को टीबी है, टीबी के सामान्य लक्षणों के साथ फुफ्सिया टीबी वाला व्यक्ति भी अनुभव कर सकता है, जैसे लगातार खांसी 3 सप्ताह या उससे ज़्यादा समय तक रहना, खूनी खांसी होना, कफ जमना, छाती में दर्द होना, सांस लेने में कठिनाई होना। बचाव, जल्द निदान और इलाज लेना, दूसरे लोगों से तब तक दूर रहना जब तक कि संक्रमण का खतरा ना हो, मास्क पहनना, मुंह ढकना और हवादार कमरे में रहना, कफवर्धक चीज़ों का सेवन नहीं करना और ज़्यादा ठंडे पदार्थों का सेवन करने से भी अपने आप को बचाना। प्यारे दोस्तों, अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद।